हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देख रहे हैं नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे Redmi A2 एंड A2 प्लस के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है साउंड प्रॉब्लम फिक्स। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में आपको साउंड से रिलेटेड इशू आ रहा है, जैसे कि आपके फ़ोन में आपको किसी भी ऐप का नोटिफिकेशन प्राप्त होता है तो आपको नोटिफिकेशन के साथ साउंड शो नहीं करता, साउंड प्राप्त नहीं होता, आपको किसी भी चीज़ का साउंड शो नहीं करता, तो आप कैसे यह प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स में जाइएगा एंड यहाँ पे आप क्या करिएगा, साउंड एंड वाइब्रेशन पे जाइएगा। तो यहाँ पे आपको देखिए रिंगटोन वाला ऑप्शन दिया जाता है, तो यहाँ से आप रिंगटोन चेक कर लीजिएगा आपके फ़ोन में रिंगटोन सेट है या नहीं। अगर आपके फ़ोन में रिंगटोन सेट नहीं होगी तो आप रिंगटोन को सेट कर दीजिएगा। एंड यहाँ से आप मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम एंड अलार्म वॉल्यूम को यहाँ से आप इंक्रीज़ कर दीजिएगा, बढ़ा दीजिएगा। एंड अब यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा कि आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे तो नहीं है। अगर आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे होगा तो आप अपने फ़ोन को साइलेंट मोड से हटा दीजिएगा। तो इस टाइप से आप सेटिंग्स कर दीजिएगा तो आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी, फिक्स हो जाएंगी। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।